40 भी हो सकता है, 35 भी हो सकता है, 3 भी हो सकता है, ये कोई भी हो सकता है। लेकिन क्या है कि ये हमेशा ना करे मेरा इस तरह का है ना कि मुझे लग रहा है 90 चेक कर दो, 90 और 90 यही होती है राइट एंगल लिखो ना, 90 लाइन समझा रहे हैं, सारी नहीं कमाना एक एंगल होना है 90 का, 90 के बाद ना 90 आ गया, ऐड होगी 90 जेडी चीज चेक करना है कितने आई की बढ़ने एनआर